Hello dear students, welcome to my maths video class. I'm sure children, you all are doing good. You all are happy, healthy and taking good care of yourselves in your homes. Do keep yourself in good health, follow all the safety precautions, follow all the COVID protocols, stay home children and stay safe. We are doing chapter number 6, okay? We are doing chapter number, this is our maths class and we are doing chapter number 6, CHAPTER, chapter 6. And children, what is the name of the chapter? The name of the chapter is, yes, right. The name of the chapter is WORKING, working with numbers till 20. Okay, working with numbers till 20. It means that in this lesson, whatever exercises we will be doing, usme hum 1 se 20 tak ke numbers ke upar sari exercises karenge. Theek hai? Iske pehle wale lesson mein we have already done till number 10, whatever exercises we have done, all the exercises were till 10. ठीक है? अभी जो हम करेंगे इस lesson में जो भी exercises करेंगे, whatever numbers before, after, between, addition, subtraction, जो भी करेंगे, वो हम 1 से लेके 20 तक के numbers के साथ करेंगे. Okay? So in this lesson, I've already started the lesson and we have done the numbers from 11 to 20. 11 से 20 तक हमने numbers कर लिया है and we know that when we add 1 to any number, we get the next number. मतलब to generate the next number, what do? We add 1 to any number. मतलब आप किसी भी number में 1 अगर add करोगे, तो आपको क्या मिलेगा? आपको next number मिलेगा. Okay? Fine? This we know now, यह हमको भी पता है, जैसे 11 में 1 add किया, we get 12, 12 में 1 add किया, we get 13, 13 में 1 add किया, we get 14 and so on, ठीक है, तो 19 में 1 add करेंगे, तो we will get 20, fine, we have done number names also from 11 to 20, 11 से 20 तक मैंने number names बताए, ठीक है ना, कि number names मतलब हम, number names क्या है, जो the way we say the number, uski jo spelling hai, that is number names. So we have done the number names also from 11 to 20. Now children, we would be doing count and write. So turn to page number 54 in your maths book. Okay? Page number 54. This is the page number. Page number 54. In your maths course book, that is Perfect Composite Mathematics. Okay. So now, since 11 to 20, the numbers have 2 digits. 1 se 9 tak humne jo numbers kiye, all the numbers are single digit number. So that means only 1 place is there. Numbers ki bhi place hoti hai. Okay. Numbers also have, numbers nahi, digits. Koi bhi ek number hai, usme jo digits hoti hai. अभी जैसे 1 है, ठीक है, 2, 3, 1 से लेके 9 तक जो numbers है, they are all single digit numbers. So they are single digit numbers and they have single digit only. इसीलिए कहते हैं single digit numbers. Now 11 onwards, 10 onwards rather, 10 से लेकर के till 99, all the numbers have 2 digit numbers. Fine? So they are known as double digit numbers. So numbers also have a place. ठीक है, and that place is fixed. जो numbers की जो place होती है, किसी भी number में जो digits की place होगी, that place is fixed. ठीक है, वो place fixed होगी, numbers उसपे, digits उसपे change होते रहेंगे. Okay, so today we will be doing ones and tens. ठीक है, now till 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9.
9. These are all single digit numbers, so they have only one place. Only one place. And a place, we always start from the smallest. ठीक है, हम place हमेशा सबसे छोटे से start करते हैं. So all these numbers have only one place, that is ones. ठीक है, ये सारे जो numbers हैं, इनमें सिर्फ एक place है. ठीक है, this is ones place. ठीक है, ones place. 10 onwards, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 and 20. मैं सिर्फ 20 तक लिख रही हूँ, because we are working with numbers till 20 only, okay? इसलिए मैं सिर्फ 20 तक लिख रही हूँ, fine? So 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. All these numbers have two places. In sare numbers mein kitne place hai? Two places. Okay? All these digits have two places. Theek hai? So ones place, place is fixed. Ones place ye hai, to ones place yehi wali rahegi. This will be ones place only. Ones ke baad next kya aata hai? One ke baad next aata hai tens place. ठीक है, 10-10 नंबर का जब हम ग्रुप बनाते हैं, वी स्टार्ट फ्रॉम 1. ठीक है, 1 के बाद फिर क्या आता है, 0 जब ऐड किया तो 10, देन 100, देन 1000, देन 10,000 एंड सो ऑन. ठीक है, तो इसमें जो वंस प्लेस है, द प्लेस रिमेन्स द सेम. किसी भी नंबर में जो डिजिट्स की प्लेस है, दैट प्लेस रिमेन्स द सेम, ओनली उस पर डिजिट चेंज होती रहेंगी. ठीक है, तो वंस टेंस. नाउ सिंस वी आर वर्किंग विथ टू डिजिट नंबर्स नाउ, सो देयर विल बी टू प्लेसेस नाउ, फाइन. सो वंस एंड टेंस. सो हियर व्हाट यू हैव टू डू इन दिस एक्सरसाइज इज, पेज नंबर इज 54, काउंट एंड राइट. ठीक है, सो मेक अ कलेक्शन ऑफ 110 एंड देन फिल इन द प्लेस होल्डर. जितनी भी ऑब्जेक्ट्स दी हुई है, उसमें से पहले 10 ऑब्जेक्ट्स का एक कलेक्शन बनाना है. ओके, 10 ऑब्जेक्ट्स का एक कलेक्शन बनाना है एंड देन उसके बाद जो प्लेस होल्डर है उसमें हमको नंबर्स लिखने, डिजिट्स लिखनी है. ठीक है, वी हैव टू फिल इन द प्लेस होल्डर्स. ओके, सो नाउ लेट अस डू इट. This is count and write. Okay, count and write. Now what you have to do is make a collection of 110. Make a collection of 110. And then fill in the placeholders. Okay? Now see the first example. Some flowers are there. Now let me make the flowers first. Keep on counting, children, how many flowers have I made, okay? क्योंकि फ्लावर्स बना रहे हैं एंड वी आर यूजिंग शेप्स, दीज आर प्लेन शेप्स. इस टाइम के लिए हम वी आर यूजिंग सिंगल लाइन, स्ट्रेट लाइन, एंड बाकी फ्लावर बनाने के लिए, लीव्स बनाने के लिए वी आर यूजिंग प्लेन शेप्स. ओके, दिस इज ऑल्सो अ शेप जो फ्लावर बना रहे हैं. क्लाउड वाला जो शेप होता है,
Okay, now, fine. Now, in this, what we have to do is make a collection of 110. That means, first, we have to make a collection of 110. 110 का मतलब है collection of a group of 10 objects. ठीक है, 110 का मतलब होता है group of 10 objects. 110 बनाने का मतलब है कि जब हम 10 objects का एक group बना देते हैं, so that is considered as 110. ठीक है, उसको हम बोलते हैं 110. So whenever we say 110, it means that there are 10 objects. ठीक है, that is 110 मतलब वो 8-10 है. That is a group of 10 objects. When we say 110, it means that it is a group of 10 objects. ठीक है, 10 objects का ये group है. Okay, anything, कुछ भी हो सकता है. So 110 means there are 10 things, 10 objects in that group. So here what you have to do is, first you have to make 110. ठीक है, that means you have to make a group of 10 objects and उसके बाद 10 and 1s. ठीक है, accordingly we will fill the placeholders and then we will see कि which number do we get. Okay, so now let us make a group of 110. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 flowers are there. तो हम पहले let us make a group of 10. 1 2 3 4 5. ठीक है ना, so there are 10 objects. ठीक है, ये 10 objects है तो इसको हम क्या बोलेंगे, we will say 110. Whenever it is written 110, जहां कहीं भी 110 अगर लिखा है तो it means there are 10 objects in it. Okay, so this is 110. ठीक है, तो 10s place के नीचे हम क्या लिखेंगे, we will write 1. That means what is the number of 10s, it is only 1. यहां पे हम क्या लिखेंगे, 1. And now 10 का एक group बनाने के बाद फिर how many flowers are left now. So 1 2 3 4 flowers are left now. तो जो एक 10 का group बनाने के बाद जितनी चीजें बचेंगी, that is 1s. ठीक है, 10 का group बनाने के बाद जितनी भी चीजें बचेंगी, that is 1s. तो इसमें 10 का group बनाया, 4 flowers are left, so therefore there are 4 1s. ठीक है, तो 1s place पे हम क्या लिखेंगे, we will write 4. So 110 and 4 ones. ये number क्या होगा, 110, and you can count the total objects here also. So 14 है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. So the number is 1 4 14. Okay, so here सबसे पहले हमें क्या करना है, we have to make a group of 110. ठीक है, we have to make a group of 110. मतलब 10 ऑब्जेक्ट्स का पहले हमें एक ग्रुप बनाना है. सो दैट इज मतलब 10 ऑनवर्ड्स, 10 से लेकर के टिल 19, ऑल द नंबर्स विल हैव 110 ओनली. ठीक है, 10 से लेकर के 19 तक हर एक नंबर में 110 होगा. सो 110 एंड 110 का एक ग्रुप बनाने के बाद कितनी ऑब्जेक्ट्स बच रही हैं, 1 2 3 4 ऑब्जेक्ट्स आर लेफ्ट, सो दैट इज 4 वंस. 110s एंड 4 वंस. ठीक है, so this is number 14. ठीक है, this example is already given in the book, but मैंने explain करने के लिए बताया. Now let us start from the next one. इसको अभी मैं erase करती हूँ. ठीक है, now next is tomatoes. टोमेटोज है, लेट मी सी इफ आई कैन मेक इट विद रेड पेन. इसकी स्टिक मैं ब्लैक से बनाऊंगी. ठीक है, थोड़े से राउंड बनाऊंगी, ज्यादा ही ठीक नहीं बने.
ओके नाउ लेट मी मेक द लीव्स ऑल्सो, लीव्स बना दूं। ग्रीन तो है नहीं मेरे पास, तो इन प्लेस ऑफ ग्रीन आई एम यूजिंग ब्लैक ओनली। ग्रीन की जगह मैंने ब्लैक यूज कर लिया। ओके ठीक, नाउ हियर 10 वंस एंड फर्स्ट वी विल राइट हाउ मेनी टेन्स आर देयर, हाउ मेनी वंस आर देयर एंड उसके बाद लिखना है कि कौन सा नंबर बनता है। ओके सो नाउ फर्स्ट मेक अ कलेक्शन ऑफ 110। तो सब में हमको सबसे पहले क्या करना है, व्हाट वी हैव टू डू फर्स्ट, फर्स्ट वी हैव टू मेक अ कलेक्शन ऑफ 110। तो 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 ठीक है, 5 का हमने एक 10 ऑब्जेक्ट्स का एक ऐसे कलेक्शन बनाया। नो चिल्ड्रन, इट इज नॉट नेसेसरी कि आपको बिल्कुल ऐसे ही बनाना है कलेक्शन, ऐसे मैं बना रही हूँ बिकॉज इट इज इजियर 5 ऑब्जेक्ट्स लेकर के, इट इज इजियर एंड देखने में भी इट इज लुकिंग नाइसर, नीट एंड क्लीन दिख रहा है। ओके अदरवाइज देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल। तो पहले हमने 110 का एक कलेक्शन बनाया, तो 10 तो जैसे मैंने बताया कि फ्रॉम 10 टिल 19 ऑल द नंबर्स विल हैव 110 ओनली। ठीक है, तो यहाँ भी हाउ मेनी टेन्स आर देयर, ओनली 110, 110 मीन्स 10 ऑब्जेक्ट्स। ठीक है, 110 का मतलब है कि देर आर 10 ऑब्जेक्ट्स इन वन ग्रुप, दैट इज नोन एज, उसको हम कहते हैं 110। 110 मीन्स देर आर 10 ऑब्जेक्ट्स। इफ आई से 2 10s, दैट मीन्स देर आर 2 10s, 10 प्लस 10, 2 10s मीन्स देर आर ग्रुप ऑफ, इट इज अ ग्रुप ऑफ 20 ऑब्जेक्ट्स, 10 एंड 10। ठीक है, सो 110 एंड आफ्टर 10 प्लेस पे वी विल राइट 1 ओनली एंड आफ्टर मेकिंग अ कलेक्शन ऑफ 110 लेट अस सी हाउ मेनी ऑब्जेक्ट्स आर लेफ्ट हियर, हाउ मेनी टोमेटोज आर लेफ्ट। 1 2 3 4 5, सो आफ्टर मेकिंग अ कलेक्शन ऑफ 110 5 टोमेटोज आर लेफ्ट। तो जितनी ऑब्जेक्ट्स बच गई दे आर वंस। ठीक है, उस नंबर को हम वंस प्लेस पे लिखेंगे। जैसे इसके प्रीवियस वाले एग्जाम्पल में हमने देखा कि 4 फ्लावर्स फॉर लेफ्ट, तो वंस प्लेस पे हमने क्या लिखा था, 4। हियर हाउ मेनी फ्लावर्स टोमेटोज आर लेफ्ट, 1 2 3 4 5, 5 टोमेटोज आर लेफ्ट, दैट मीन्स 5 वंस। तो हमने क्या लिखा, वंस प्लेस पे 5 लिखा। ठीक है, तो नंबर क्या बना, 1 एंड 5, दैट इज 15। नंबर इज 1 5 15। ठीक है, तो इसको आप अपनी बुक में करो। ठीक है, आई होप चिल्ड्रन यू आर एबल टू अंडरस्टैंड, समझ में आ रहा है कि जितनी भी ऑब्जेक्ट्स है फर्स्ट वी विल मेक अ ग्रुप ऑफ 110। पहले हम 110 का एक ग्रुप बनाएंगे, मतलब 10 ऑब्जेक्ट्स हमने पहले निकाल लिया, सो वो 10 ऑब्जेक्ट्स का वन ग्रुप बनाया, तो देयर इज 110 एंड जितनी ऑब्जेक्ट्स बच गई वो नंबर, दैट नंबर इज 5 वंस। ठीक है, वाई 5 वंस मीन्स ये जितनी ऑब्जेक्ट्स है सब इंडिविजुअल हैं। ठीक है, तो 1 2 3 4 5 जितनी ऑब्जेक्ट्स बच गई वो वंस में आ गई। 1 10 एंड 5 वंस, दैट इज नंबर इज 15। 110 का मतलब क्या है, 10। 110 का मतलब है ये। ठीक है, तो अब 10 एंड 5 जब हम मिलाएंगे ऐड करेंगे तो वी विल गेट 15 ओनली। ठीक है, नाउ लेट अस सी द नेक्स्ट एग्जांपल। नो आइसक्रीम कौन सा दे, ठीक है, आइसक्रीम कौन सा दे। आई होप चिल्ड्रन यू ऑल हैव रिटन दिस। अभी बॉक्स नहीं इरेज करते, वी विल जस्ट राइट द डिजिट्स एंड नंबर। ठीक है, नाउ नेक्स्ट इज आइसक्रीम कोन्स, आइसक्रीम कोन्स है। वन
2, 3, 4, 5, 6, 7, then again 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so these are the total number of ice cream cones. Now the first requirement is to make a group of 110. पहली requirement क्या है? Make a collection of 110. मतलब सबसे पहले हमको 110 का एक collection बनाना होगा. तो 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, 7, 8, 9, 10. ठीक है, दिस इज अ कलेक्शन ऑफ 110. ये 110 का हमने कलेक्शन बनाया. तो 10 स्पेस पे व्हाट डू वी राइट? वी राइट नंबर 1. ओके, एंड आफ्टर मेकिंग अ कलेक्शन ऑफ 110, हाउ मेनी आइसक्रीम्स आर लेफ्ट? 110 का एक कलेक्शन बनाने के बाद कितनी आइसक्रीम्स बचती हैं? 1, 2, 3. 3 आइसक्रीम्स आर लेफ्ट. 3 आइसक्रीम्स. सो दैट मीन्स दीज आर वंस. हमने 110 का एक कलेक्शन बनाया. 110 का एक कलेक्शन बनाने के बाद जितनी भी ऑब्जेक्ट्स बच जाती हैं, दे आर वंस. ठीक है, तो दिस इज 110 एंड 1, 2, 3. 3 ऑब्जेक्ट्स आर लेफ्ट. तो 110 एंड 3 वंस क्या नंबर बनेगा? 110 एंड 3 वंस विल बी 1, 3, 13. 110 एंड 3 वंस इज 13. सो द नंबर इज 13. एंड हियर ऑल्सो इफ यू काउंट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. सो अब काउंट करोगे तो ये 13 है. ओके, ठीक है ना. टेंस का कलेक्शन बनाने के बाद, एक 110 लेने के बाद क्वेश्चन है ना, मेक अ कलेक्शन ऑफ 110. तो जो 110 का हम एक कलेक्शन बना लेते हैं, उसके बाद जितनी भी ऑब्जेक्ट्स बच जाती हैं, जो कुछ भी है, जितनी भी ऑब्जेक्ट्स बचती हैं, दे आर वंस. ठीक है, नाउ डू इट इन योर बुक चिल्ड्रन. इसको आप अपनी बुक में करो. ठीक है, डन. एवरीवन हैज डन इट. सबने कर लिया. इसको भी मैं इरेज करती हूँ. आई होप यू ऑल हैव डन दिस. नाउ लेट अस सी द नेक्स्ट वन. नेक्स्ट इज काइट्स. देयर सीम टू बी मेनी काइट्स. अच्छा, अभी काइट्स में बनाती हूँ. काइट्स बनाती हूँ. वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट. टोटल बेटा जितनी काइट्स हैं मैं उतनी पूरी बना रही हूँ. ठीक है, नाइन,
फर्स्ट आई विल मेक द कार्ड्स एंड आफ्टर दैट आई विल काउंट. मैं अपने मन में तो बेटा काउंट कर ही रही हूँ. वन मोर. ठीक है. ओके नाउ फर्स्ट वी हैव टू मेक अ कलेक्शन ऑफ 110. ठीक है, तो पहले हम 110 का कलेक्शन बनाएंगे. ओके, तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5. ठीक है, ये हमने एक 110 का कलेक्शन बनाया. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ठीक है, 110 का कलेक्शन बनाया. सो जैसे मैंने बताया था आपको पहले भी, फ्रॉम नंबर 1 फ्रॉम नंबर 10 टिल नंबर 19, 1 से लेकर के 19 तक ऑल द नंबर्स विल हैव 110 ओनली. 1 से लेकर के 19 तक सारे नंबर्स में 110 ही होगा, क्योंकि बिकॉज इन ऑल दीज नंबर्स देयर इज 1 एट 10 स्पेस, सब में 110 है. ठीक है, तो हियर ऑल्सो 110, तो 10 पे हमने 1 लिखा. एंड आफ्टर दैट हाउ मेनी काइट्स आर लेफ्ट, लेट अस काउंट. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ठीक है, आफ्टर मेकिंग अ कलेक्शन ऑफ 110, 9 काइट्स आर स्टिल लेफ्ट. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 काइट्स आर लेफ्ट. ठीक है, तो 9 काइट्स आर लेफ्ट, दैट मीन्स 9 वंस आर देयर. 9 काइट्स आर लेफ्ट, दैट मीन्स 9 वंस आर देयर. ठीक है, तो 9 वंस है मतलब द नंबर इज 19, दैट इज 19. द नंबर इज 1919. मतलब कलेक्शन 10 का सब में वी आर मेकिंग अ कलेक्शन ऑफ 110 इन ऑल. सब में हम एक पहले 110 का कलेक्शन बना रहे हैं. एंड 110 का कलेक्शन बनाने के बाद वॉट एवर द ऑब्जेक्ट्स आर लेफ्ट, जितनी भी ऑब्जेक्ट्स बच रहेंगे, दैट इज द नंबर ऑफ वंस. मतलब उस नंबर में उतने वंस हैं. ओके, तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 काइट्स आर लेफ्ट, तो दैट मीन्स देर आर 9 वंस. तो नंबर क्या बना, 110 एंड 9 वंस. ठीक है, तो दैट इज 19. यू सिंपली हैव टू राइट, ये दोनों डिजिट्स को हमें एक साथ करके लिख देना है. ठीक है, सो डू इट इन योर बुक चिल्ड्रन. मैं साइड में आ रही हूँ. ठीक है, सो आई होप चिल्ड्रन दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. ये सबको समझ में आ रहा है, सबने ये कर लिया. नाउ चिल्ड्रन 2 आर स्टिल लेफ्ट, बट दैट वी विल नॉट डू टूडे. दैट दीज टू एक्सरसाइज, दीज टू sums we will do in the next class. Plus in the next class we will be doing some more exercises for practice purpose which are not there in your book. Okay, kuch main aur karungi jo ki aapki book mein nahi honge. Theek hai, to I hope everyone has done this and this is clear to everyone. Sab samajh mein aa gaya sabko na? So 1 se lekar ke from 1 till 19 all the numbers have 110. ठीक है, और जैसे अब हम यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट को हम पिक्चर्स के थ्रू अभी ज्यादा इजीली समझ पा रहे हैं कि पूरे ऑब्जेक्ट्स में से, जितनी भी ऑब्जेक्ट्स है, 10 का एक कलेक्शन निकाल लेने के बाद कितनी ऑब्जेक्ट्स बच रही हैं. तो जितनी भी ऑब्जेक्ट्स बच रही हैं वो क्या है, दैट इज द नंबर ऑफ वंस इन दैट नंबर. मतलब उस नंबर में इतने वंस होंगे. ओके चिल्ड्रन, सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू ऑल. I will end the class here only today, and in case of any doubt, please feel free to ask me. In fact, online classes होती हैं कि जिसमें कि आप अपना doubt clear कर सको, जो भी पूछना पूछ सको. Okay? In the next class, we will be doing remaining 2 exercises and some more exercises for practice. Okay, children? So that is all for the day. Thank you so much and have a good day.